नमस्कार, ऑलमाइटी नेचर लाइफ ट्रेजर यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सर्दियों का मौसम चल रहा है और सर्दियों के मौसम में सभी बदलते मौसम के कारण सर्दी जुकाम से परेशान हो जाते हैं, जिसकी वजह से सिर दर्द और बदन दर्द होने लगता है। यदि आप इस सर्दी जुकाम की समस्या से परेशान हैं तो मैं आपको इस वीडियो में कुछ बहुत ही आसान और कारगर घरेलू नुस्खे बताऊंगी, जिससे आपको सर्दी खांसी की समस्या में राहत मिलेगी। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इसी वक्त सब्सक्राइब कर ले। बाजू में जो बेल आइकन आएगी उसे भी हिट कर ले, ताकि आपको मेरे आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। सर्दियों के मौसम में अगर आपको ज़ुकाम की समस्या होती है तो आप इस समस्या से राहत पाने के लिए 1 गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच शहद मिलाकर पिए। इससे आपको ज़ुकाम की समस्या में काफ़ी राहत मिलेगी। बच्चों में यदि खांसी की समस्या है तो बच्चों को तुलसी का रस पिलाएं या आप बच्चों को काढ़ा बनाकर पिलाएं। इससे खांसी और ज़ुकाम की समस्या में राहत मिलती है। खांसी ज़ुकाम की समस्या में राहत पाने के लिए 2 गिलास पानी में 10 ग्राम गेहूं का भूसा और 2 चुटकी काला नमक डालकर 10 से 15 मिनट तक धीमी आंच पर उबालकर इसका काढ़ा बना लें और इसे ठंडा होने पर इसका सेवन करें। अगर आप सर्दियों में खांसी ज़ुकाम जैसी समस्या होने से बचना चाहते हैं तो सबसे बेस्ट उपाय है काली मिर्च को चाय में उबालकर पीने से सर्दी ज़ुकाम की समस्या नहीं होती है। ध्यान रहे चाय में दूध नहीं डालना है, काली चाय का सेवन करना है। इन सारे घरेलू उपायों को अपनाकर आप सर्दियों में होने वाली सर्दी ज़ुकाम जैसी समस्या से जल्द ही छुटकारा पा सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की इस वीडियो में मैंने आपको सर्दियों में होने वाली सर्दी खांसी ज़ुकाम की समस्या से छुटकारा पाने के लिए जो घरेलू उपाय बताए हैं वे बेहद पसंद आए होंगे। इसी तरह की हेल्थ और ब्यूटी रिलेटेड समस्या का निवारण करने वाली वीडियोस मैं अपने चैनल पर अपलोड करती रहती हूँ, जिसमें मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से आप घरेलू उपायों का इस्तेमाल करके अपनी हेल्थ और ब्यूटी रिलेटेड समस्याओं का निवारण कर सकते हैं। तो आप मेरे चैनल के साथ बने रहे। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने कमेंट्स मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर भेजें। अपना ख्याल रखें, हमेशा खुश रहे, हमेशा स्वस्थ रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।